तो मुंबई से अमित शर्मा लिखते हैं कि आपके हिसाब से लाइफ में खुश रहने के लिए क्या ज्यादा जरूरी है, कि ज्यादा भोला भाला होना या ज्यादा शरारती होना? आई थिंक शरारती हो ना, फिर ही थोड़ा मजा आता है। राइट? बहुत शरारती है मलाइका मैम, मैं तुम्हें बता नहीं सकता हूँ कितनी शरारती है। ओए होए होए होए। मैं इनकी मम्मी जी से मिल चुका हूं, उनको इतनी नॉलेज नहीं है इनके बारे में। तो सिद्धू जी, दूसरा सवाल ये है मलाइका जी के लिए।